ये महागाथा महाभारत के उस दृश्य से, उस पीड़ादायक शर्मनाक विभत्स कांड से प्रेरित होकर मैंने कविता के रूप में कहने की कोशिश की है, जो महाभारत के युद्ध के कारणों में से एक बड़ा कारण है। वो प्रलय का दिन, वो कैसा दिन था, कैसी घड़ी प्रलय थी जब आन पड़ी। इंद्रप्रस्थ के वैभव से जले फूके हुए थे कौरव, कुटिल शकुनी ने थी चाल चली। दिया निमंत्रण चौसर का पांडवों को, अनहोनी थी कोई होने को खड़ी। आए थे पांडव हस्तिनापुर बुलावे पे धृतराष्ट्र के, आए थे पांडव हस्तिनापुर बुलावे पे धृतराष्ट्र के। रोका पंचाली ने धर्मराज को, लगती चाल कोई दुष्ट कौरवों की है। बोले धर्मराज पंचाली से, द्रुत का बुलावा होता युद्ध का बुलावा है। मन मसोस के द्रौपदी रह गई, मन मसोस के द्रौपदी रह गई थी, साथ वो भी चल पड़ी। राजमहल पहुंच सबसे मिल पहुंची रानी वास में, थी सुंदर मुखी आज आराम से। थी रज सवल्ला सकुमारी महारानी तब, एक वसना हो न जागी न सोई थी वो। कुछ बेचैन कुछ विहल सी थी बड़ी। संध्या हुई जब आया संदेशा हाथ किसी दूत के, दासी आई रानीवास में सकुचाती घबराती सी। हैरान थी द्रौपदी क्यों कैसे इतनी शाम गए। उठी वो बिस्तर से अपने सवालों की लेकर मन में चढ़ी। दूत अंदर आया बिना हुक्म के इंतजार के, दूत अंदर आया बिना हुक्म के इंतजार के। क्रोधित हैरान परेशान महारानी ये देख के, सर झुका कहा दूत ने, बुलाया है गुरु महाराज ने। इसी वक्त चलिए देवी साथ में, धर्मराज हारे जुए में आपको। आवेश से तब कांपती द्रौपदी रह गई खड़ी की खड़ी। थी कष्ट में तकलीफ में पांडवों की रानी उस समय। बोली कड़क के, पूछो जरा जाकर धर्मराज से, खुद हारे पहले या हारे थे मुझे। पूछो पिता महाआचार्य सब बड़ों से, मैं क्या करूं किस विपदा में मैं आन पड़ी। दूत की जगह अब दुशासन था आया, दूत की जगह अब दुशासन था आया। निर्लज मुस्कान से था बोला, नखरे मत दिखाए पंचाली, चल दासी नीचे चल, गुरु महाराज की सेवा कर। भागी डर से पांचाली, इधर गिरी कभी उधर गिरी। पकड़ा केशों से अधम दुशासन ने उस नाजुक सकुमार पटरानी को। आंचल गिरा देह हिली, क्रोध से कांपी महारानी। रो रो कोसती दुशासन को, हैरान दुखी लज्जा से भरी। घसीटता खींचता केशों से घर की बहुरानी को, ले चला दुशासन निर्लज अधम पापी उसे। कलपति कोसती द्रौपदी सभासदों को थी पुकारती। नीची नजरे किए सब बड़े जड़ हुए बैठे रहे वहीं। सांप सूंघ गया जैसे सबको, इतने विवश इतने दुखी। दुशासन भूल चुका था रिश्ता, बस पाप से थी आंखें भरी। कर्ण दुर्योधन शकुनी और कुरु भाई सारे, निर्लज अट्टहास लगा यूं कूकते रहे भौंकते रहे। चल दुशासन जल्दी कर निर्वसन इसे, हम जीत चुके इस दासी को, ला पास मेरे क्यों देर करी। विदुर विकर्ण ने बस हिम्मत कर विरोध किया अन्याय का, नहीं हारे को हक अपनी स्त्री हारने का। द्रौपदी पांचों की है पत्नी, नहीं अकेले धर्मराज की। दे रहे सभा में नीति धर्म की दो विद्वान दुहाई। पांडव भी रहे सर झुकाए, लज्जा से थे वे गड़े। द्रौपदी के नयन अंगार भरे, पलकें थी अश्रु भरी। कर्ण ने सहसा जहर उगला, कहा अरे है वेश्या तू, 5 पति पहले ही हैं, बन जा अब हमारी भी। सूत पुत्र कहने का लिया बदला, भूला धर्म अपना वो धर्म अधिकारी भी। दुर्योधन जंगा खोल कर रहा अभद्र इशारे। द्रौपदी ने छोड़ी सब आशा, कांतिहीन हुए पांडव भी थे मौन। पंचाली गर्जी, दूर हट का मान, पापी दुशासन मुझसे। वासुदेव की शपथ सबको, कृष्णा आ माधव आ, प्रतिशोध ले दंड दे, नाश कर बचे न ये व्यभिचारी। अचेत सी हुई बिलखती द्रौपदी, आंचल कसके पकड़ी थी। दुशासन कांपा अचेत हुआ, गिरने लगा छोड़ पावन आंचल। कृष्ण दिखे सुदर्शन चक्कर दिखा, कटा सिर दिखा शिशुपाल का। कांपे हाथ निस्तेज हुआ, पसीने से थी काया भरी। दुर्योधन हैरान जंगा को ढका, कर्ण चुप कुछ स्तब्ध भी। छाया सभा में मातम सा,
भीम अब गरजा, तोड़ूंगा बाजू नीच दुशासन की, जंगा दुर्योधन की गर चूर न करूं तो कहना। पंचाली पुकारती, माधव मेरे सखा, लाज रखो गिरधारी। खाना की लीला, माधव की करुणा, सभा में मची अब खलबली। सियार रोए, गर्दभ हेंके, आई अपशकुन आवाजी। द्रौपदी चीखी, दिए श्राप, नाश हो कुरुवंश का। गंधारी आई, रोका सबको, पर अब तो हो गई थी होनी। धृतराष्ट्र हिले, भीष्म जागे, गुरु कांपे, गंधारी डरी। औरत का जो किया बेइज्जत कुरुवंश ने, कैसे बच सकते थे वो अपने ध्वंस से। कोई कसर न थी छोड़ी द्रौपदी के अपमान की, बलात्कार से बढ़कर थी वो हरकत, वो मनहूस घड़ी। हुआ नाश सारे कुल का, हुआ महायुद्ध महाभारत। दोष किसका, किसके कारण हुआ था ये महाभारत। जानो समझो गाथा ये अधर्म की, ये पाप की। लीला थी या कर्म थे, खुद ही परखो, खुद ही सोचो। लोभ लालच स्वार्थ, कुछ कुछ परमार्थ की थी ये लड़ी। सतयुग त्रेता फिर द्वापर, द्वापर से शुरुआत कलयुग की। है महागाथा महाभारत ये, पंचम वेद कहा गया इसे। है महागाथा महाभारत ये, पंचम वेद कहा गया इसे। जो महाभारत में कही वो कहीं नहीं, कहीं नहीं, वो कहीं नहीं, कहीं नहीं।